सो हेलो, व्हाट इज़ अप यूट्यूब, वेलकम बैक। तो बात कुछ ऐसी है कि हमारे पास है एक अमेज़ॉन से डिलीवरी विच इज़ समथिंग फॉर अस ओनली। सो देखते हैं कि इसके अंदर एक्चुअली में क्या है। तो इसे देखने से पहले क्या किया जाए ना, एक्चुअली में व्हाट आई शुड डू कि कैमरा का एरिया थोड़ा बढ़ा दिया जाए। एंड कैमरा का एरिया बढ़ा देने के बाद हमारे पास है ये, यस, इसे डालेंगे अंदर। अरे कहना क्या चाहते हो? अरे ऐसे Muchas gracias, afición. Este es para vosotros. बाय द वे, कौन कौन रोनाल्डो फैंस है भाई? है जस्ट बताओ कमेंट्स में जाके। अरे मतलब अरे मेरे को पसंद है भाई, रोनाल्डो अच्छा लगता है, वही बात है। तो हियर इट कम्स, हमारी प्यारी इसे साइड में रखते हैं पहले। एंड ये वन ऑफ द मोस्ट फेवरेट, इसे करते हैं साइड। एंड so we have this with us, which is color change digital uh, color change digital alarm clock. So यार काफी ज्यादा वेट था मतलब इस चीज के लिए मेरा। it took nearly about 7 to 8 days to come, and finally एक और पॉपअप मिला हमें। एंड इसे हटाने के बाद we can have the final beautiful look. So actually मैं पहले इसमें आउच बैटरीज डालनी पड़ेंगी, तो पहले बैटरीज डालते हैं, जस्ट फ्यू मिनट्स। एंड हम लोग यहाँ पे बैटरीज लेकर आ चुके हैं, तो बैटरीज को लगाते हैं। अरे ऐसे ऐसे एंड ऐसे, एंड इसे लगाने ये क्या था भाई? स्टार्टिंग में तो मतलब सच में फट सी गई थी ये सुन के, क्या हो रहा है अचानक से। चलो देन नाउ द थिंग इज कि यहाँ पे है कुछ कुछ एज हियर वी कैन सी बटन्स हैं जिनके ऑप्शंस शायद से नहीं दिख रहे होंगे। इट्स यहाँ पे है टैब बटन, देन यहाँ पे अलार्म है, आई थिंक ये सेट है, डाउन अप अगेन टैप। ओह, हियर कम्स द लाइट्स। एक मिनट, इसका एनालॉग ऐसे नीचे की ओर रहता है? आर यू कॉमेडी मी? अच्छा कोई नहीं। द टाइम इज 12:01 here, so let's set the time. ओके, एंड अभी समय हो रहा है, द टाइम राइट नाउ इज 7:26। तो 76 77 20 so let's start. ये है ओ ईयर, ओ माय गॉड भाई, 2000 बनाने वाले को पता नहीं था क्या कि अभी 2022 चल रहा है? ओ सॉरी 23 चल रहा है, मैं भी गुचड़ू ही हूँ। ठीक है, ये हो गया 2023। एंड आज मंथ है, हाँ 1 है, एंड डेट है, व्हाट्स द डेट टुडे? इट्स 19 राइट? 8 9 10 11 12 13 14 16 17 18 19 19 ही है ना? हाँ 19 ही है। इट्स थर्सडे, चलो ठीक है, गुड, सेट, डन।
उसमें 27, इसमें 20। हाँ ठीक है भाई साहब। अच्छा, इज द टेम्परेचर ओके? मतलब क्या ये सही टेम्परेचर बता रहा है? क्योंकि मुझे नहीं लगता इट्स 69.9 फ़ारेनहाइट हियर राइट नाउ। मे बी बहुत, इससे बहुत ज़्यादा कम है टेम्परेचर। एंड आफ्टर ऑल आई थिंक दिस लाइट इज़ अ गुड चॉइस फॉर मी। अलार्म सेटअप करते हैं। अलार्म रहेगा हमारा alarm, as always we are going to wake up at 4:30 in the morning. Oh my god. This one's better. So just set it up and it's done. अरे नहीं हो गया। And it's 7:30 right now, so अब हम लोग जाएंगे। Yeah, it blinks and that's gorgeous. Yeah, that's something gorgeous. It changes color, which looks beautiful, amazing. तो अब आएगा मजा। So let's अय्यो अब पढ़ते हैं ऐसे टेबल पे They make us feel a rivalry, compare ourselves to others, but we all got different mothers. We were raised in different structures, so we're different, it's no wonder, yeah. I just want a great life, something where I feel like I just didn't waste time, something I look back and say that was a great time. Cause man, I just hate when the years pass by the wayside. Yeah. Lost inside, and I need a little time to find